ये एक झाड़ू है जो टूट गया है। इसके अंदर इस प्रकार से प्लास्टिक का पिस्टन आता है और ये पाइप आती है। तो ये झाड़ू को अब टूट गया है तो रिपेयर कैसे करते हैं। गाला की प्लास्टिक की सावनी है, गाला तो डीमार्ट में मिलती है, ये गाला की है। ये टूट गई है, अब इसको मैं रिपेयर करके आपको दिखाता हूँ। तो लेट्स डू प्रैक्टिकल। ये आप देख रहे हो, पिस्टन को जलाना है इस प्रकार से पहले, फिर इसके अंदर डाल के यूं चिपका देना है ये पुराने वाले पिस्टन को। फिर इसको इस प्रकार से काट देना है। ये अंदर होता है, इसको यूं खींच के बाहर निकालना है। इस प्रकार से अंदर होगा तो इसको यूं खींच के बाहर निकालना है। इसके बाद में यूं चाकू से इसको काट देना है। इतना सा काटने के बाद इसको गैस पे गरम करना है, हल्का सा दबाव रख के, और झाड़ू को पहले से अच्छे से यूं पकड़ के तैयार रखना है। ऐसे इस प्रकार से पकड़ लेना है और इसको यहाँ से, आगे से नहीं, यहाँ से गरम करना है। आगे का हिस्सा नहीं होना चाहिए। इस प्रकार से गरम करना है इसको। पाइप आगे की गरम ना हो और पीछे वाली गरम हो जाए। मेरा बातों बातों में कुछ ज़्यादा ही गर्म हो गया तो ये प्लास्टिक थोड़ा नरम हो गया है, तो मैं इसका दूसरा भी इलाज कर दूंगा, लेकिन आप थोड़ा कम गर्म करना। और अगर आपके पास पुराना लकड़े का वेलन है, यानी जिससे हम रोटी पकाते हैं वो वेलन है, तो ये प्लास्टिक के पिस्टन के बजाय आप लकड़े का पिस्टन फिटो फिट डाल दोगे तो वो बहुत ही बढ़िया रहता है। इस प्रकार से आपको झाड़ू को एकदम खींच के सेलो टेप लगाना है। जितना हो सके उतना टाइट लगाना है, एकदम टाइट खींच के सेलो टेप मारना है। आप जितना खींच के मारोगे इतना झाड़ू बहुत ही अच्छा रहेगा और ज़्यादा चलेगा। तो सेलो टेप को खींच के बहुत ही टाइट लगाना है। आपका झाड़ू अब हो गया है तैयार। आपको वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों, अगर हेल्पफुल रहा है, इतना सा भी आपको अच्छा लगा और आपके दिल में मेरे लिए इतनी भी जगह है कि जो भी वीडियो बनाता हूँ सच्चा बनाता हूँ और हेल्पफुल रहता है, और आपका हेल्पफुल रहा है मेरा वीडियो, तो अगर आपके दिल में मेरी मदद करने के लिए थोड़ी सी भी उम्मीद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। और शेयर करो तो सिर्फ मेरी लिंक को शेयर करो, मेरे फोटो के साथ मत शेयर करो क्योंकि वो यूट्यूब में नहीं खुलेगा। सिर्फ मेरी लिंक शेयर करो, कॉपी लिंक करके दोस्तों, और लाइक तो जरूर ही किया करो।